स्टूडेंट्स, इफ़ यू फाइंड दिस वीडियो यूजफुल फॉर यू देन प्लीज़ लाइक, कमेंट एंड शेयर विद योर फ्रेंड्स। ऑल्सो सब्सक्राइब माई चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन टू गेट नोटिफिकेशन ऑफ माई अपकमिंग वीडियोज़। हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू साइंस वर्ल्ड। आई होप यू ऑल आर गुड एंड टेकिंग केयर ऑफ़ योर सेल्फ। स्टूडेंट्स, इन आवर लास्ट वीडियो वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द ह्यूमन रिप्रोडक्टिव सिस्टम। वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड अबाउट द मेल एंड फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम एंड ऑल्सो मेंस्ट्रुअल साइकिल। ओके, in this video we are going to read about the reproductive health and the sexually transmitted diseases, jisko hum kehte hain std, sexually transmitted diseases. Okay, so let's start with reproductive health. What do you mean by reproductive health? Reproductive health means a total well being in all aspects of reproduction, and these aspects are physical, means your body should be physically fit for reproduction, then emotional, you should be emotionally ready for the reproduction, then social aspect and behavioral. So all these four aspects we have seen here: physical, emotional, social and behavioral. So reproductive health ka matlab hota hai a total well-being in these all the four aspects: physical, emotional, social and behavioral. So in human beings, फिजिकल फिटनेस है, मेंटल फिटनेस है, सोशल फिटनेस, दीज आर नीडेड फॉर द फिटनेस ऑफ रिप्रोडक्टिव लाइफ। रिप्रोडक्टिव लाइफ के लिए ये फिटनेस बहुत ज़रूरी होता है एंड दिस इज़ कॉल्ड रिप्रोडक्टिव हेल्थ। ओके स्टूडेंट्स, इन आवर लास्ट क्लास, इन क्लास 9th, यू हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड अबाउट द डिसीजेस एंड हाउ दे स्प्रेड। सो वी हैव सीन इन 9th क्लास दैट डिसीजेस कैन बी स्प्रेड बाय वाटर, दे कैन स्प्रेड बाय वाटर, कंटेमिनेटेड वाटर or food, they may be spread by air, through air or through contact. So these are the different ways of transmitting the infectious diseases from one person to the another person. Now there is one more way of spread of these diseases, that is sexually transmission. Means these some diseases are there, they are transmitted through the sexual act. Okay, and now we are going to read about some diseases which are sexually transmitted. These diseases are called STD, sexually transmitted diseases. Okay, now let's first see what are STDs or sexually transmitted diseases. So the infectious diseases which are spread from an infected person to a healthy person by sexual contact are called sexually transmitted diseases. Okay, so sexual contact ke through ye diseases jo hai wo spread hote hai from infected person to the healthy person. So main iska jo reason hai transmission ka wo hai sexual contact, and that's why they are called sexually transmitted diseases. Okay, in human beings, number of diseases occur as a result of sexual contact, and if one of the person or one of the partner is infected. Now we know that sexual act is the process, or we can say it is the act in which two persons are involved, one female and one male. So if one person is infected by this type of disease, then there are chances that another person, it may be male or female, it can also get the infection from this infected person. Okay, so these sexually transmitted diseases can be caused by bacteria also, viruses also, and protozoans, or we can say some parasites are there. So there are some diseases caused by bacterial infection, or you can say they are caused by bacteria. So there are some diseases that are caused by bacteria, and these diseases are syphilis and gonorrhea. Gonorrhea. So these two diseases are caused by bacteria, or you can say bacterial infection. Then some diseases are caused by viruses, and the examples are HIV AIDS is caused by virus, and also one more disease, warts. So these diseases are caused by viruses. Some diseases are caused by protozoans, you can say some parasites are there, or parasite, and
example of this disease is trichomoniasis or trichomoniasis. We are going to read about these all the diseases in detail. Okay, so this sexually transmitted diseases can be caused by bacteria, viruses and protozoa. Okay, now let's see these diseases one by one. First one is syphilis, which is caused by a bacterium. First is syphilis. So it is caused by a bacterium. Now what is the name of that bacterium? Us bacterium ka name kya hai? It is Treponema pallidum. Treponema pallidum. जब हम किसी भी ऑर्गेनिज्म का साइंटिफिक नेम लिखते हैं, वेदर इट इज़ अ प्लांट और एन एनिमल, वी राइट टू वर्ड्स हियर एज आई हैव रिटन ऑन द स्क्रीन. फर्स्ट दिस वर्ड एंड सेकंड दिस वर्ड. ओके, दिस इज जीनस एंड दिस इज स्पीशीज. सो व्हेन यू विल रीड अबाउट द टैक्सोनॉमी यू विल नो अबाउट इट. सो दिस टू वर्ड्स, फर्स्ट वर्ड फर्स्ट लेटर शुड बी ऑलवेज कैपिटल and second word first letter should be always small alphabet. Okay, small letter. So this is the rule while writing these names, and always put an underline below this both the words. In dono words ke niche aapko underline karni hoti. If you will see scientific names in the books, agar aap books mein isko dekhte ho jo printed words hote hain usme underline nahi hota hai, there you can see these words are written in italic font. Italic font mein wo hote hain. ओके, जब वो टेक्स्ट बुक्स में होते हैं. बट व्हेन वी राइट दिस साइंटिफिक नेम्स इन अ कॉपी और एनीवेयर, द फर्स्ट लेटर ऑफ फर्स्ट वर्ड शुड बी कैपिटल एंड सेकंड वर्ड का जो फर्स्ट लेटर है वो स्मॉल होता है और दोनों को अंडरलाइन करना होता है. सो यू रिमेंबर दिस. सो दिस सिफिलिस इज कॉज्ड बाय बैक्टीरियम ट्रिपोनेमा पैलिडम. इट इज़ अ क्रोनिक डिसीज. क्रोनिक डिसीज मीन्स इट कंटिन्यूज फॉर लॉन्ग टाइम. वो लंबे समय तक ये रहता है. एक्यूट एंड क्रोनिक डिसीजेज आपने पढ़ा था 9th क्लास में. एक्यूट मतलब जो शॉर्ट टाइम के लिए होता है, जिसका इफेक्ट हमें शॉर्ट टाइम के लिए देखने को मिलता है. बट क्रोनिक जो डिसीज है इट लास्ट फॉर लॉन्गर टाइम. दिस इन दिस डिसीज मेनली जो पार्ट इफेक्ट होता है वो है म्यूकस मेम्ब्रेन इन जेनाइटल रेक्टल एंड ओरल रीजन्स एंड ऑल्सो कॉजेज इंजरी टू द लिविंग टिश्यूज. लिविंग टिश्यूज होते हैं जेनाइटल रीजन, रेक्टल रीजन और ओरल जो रीजन होता है वहाँ के जो लिविंग टिश्यूज हैं वो डैमेज हो जाते हैं. ओके, उनको इंजरी हो जाती है. नाउ दिस इन्फेक्शन अकर्स बाय कॉन्टैक्ट विथ एन इन्फेक्टेड पर्सन. ये जो इन्फेक्शन होता है वो कैसे होता है? जब हम किसी ऐसे पर्सन के कॉन्टैक्ट में आते हैं. ओके, व्हेन ड्यूरिंग द सेक्सुअल एक्टिविटी और सेक्सुअल एक्ट. सो एज वी आर रीडिंग अबाउट द सेक्सुअली ट्रांसमिटिंग डिसीजेज, सो हियर द कॉज ऑफ स्प्रेड ऑफ दिस डिसीज इज ऑल्सो अ सेक्सुअल एक्टिविटी. ओके, and this disease can be easily cured by antibiotics. Antibiotics जो doctors prescribe करते हैं उनसे ये disease जो है वो completely cured हो सकता है. okay, now next disease which is caused by the bacteria, it is gonorrhea. second one, gonorrhea. okay, this disease is also caused by bacterium. And the name of that bacterium is Neisseria gonorrhoeae. Neisseria gonorrhoeae. This is the name of that bacterium. So we can underline it as I have told you. First letter capital, then here first letter small, and underline the both words. Okay. So gonorrhea. It is caused by Neisseria gonorrhoeae bacterium. It may be acute or chronic. दोनों ही तरीके से ये spread हो सकता है या दोनों ही तरीके के जो effect होते हैं वो हमें देखने को मिलते हैं. It may be acute or chronic. अगर वो treat नहीं हुआ सही समय पर, if it is not treated on time, then it may be a chronic disease. Okay. The infected person feels burning sensation and pain during urination. Urination के time पेन या बर्निंग सेंसेशन होता है. द डिसीज कॉजेज इन्फ्लेमेशन ऑफ द म्यूकस मेम्ब्रेन ऑफ द यूरिनोजेनाइटल ट्रैक्ट, रेक्टम, थ्रोट एंड आई. देयर मे बी एबनॉर्मल एक्सेसिव डिस्चार्ज फ्रॉम द पेनिस और वजाइना. इट डिपेंड्स ऑन द पर्सन, मेल एंड फीमेल.
and this disease spread through the sexual contact and through infested clothes. Infested जो clothes होते हैं उनसे भी ये disease spread होता है, not only sexual transmission. Okay, and this disease is also cured by antibiotics. जैसा कि मैंने आपको पहले बताया bacterial disease है तो antibiotics can effectively work on it. Okay, so these two diseases are caused by bacteria. The next disease, third type of disease, is HIV/AIDS, and this is caused by virus. This is caused by virus. So HIV means human immunodeficiency virus. This is the name of that virus, human immunodeficiency virus. And this disease is called acquired immunodeficiency syndrome. Acquired immunodeficiency syndrome. Okay, AIDS is caused by a virus called HIV, and it is a fast spreading incurable disease. Incurable disease hai, means hardly any medicines can work on it, and it weakens the total body immune system. Our body ka jo immune system hota hai, ye usko totally weak kar deti hai. Immune system. Now with advanced technology, researches and other scientific, जिसको हम कह सकते हैं progress जितनी हुई है, तो this disease can be cured. Cured का मतलब ये नहीं कि हम उसको बिल्कुल जड़ से ख़त्म कर सकते हैं, but with this disease people can live longer time. Okay, so इसमें body का जो immune system होता है वो weak हो जाता है. This virus was first discovered in 1984 में ये वायरस सबसे पहले डिस्कवर किया गया था बाय एन अमेरिकन साइंटिस्ट नेम्ड रॉबर्ट गालो. अमेरिकन साइंटिस्ट है रॉबर्ट गालो, इन्होंने इसको डिस्कवर किया था वायरस को. इनके साथ एक फ्रेंच साइंटिस्ट जो लुक मोंटेजिनर है, इन दोनों ने इसको इंडिपेंडेंटली डिस्कवर किया था. देन HIV इन्फेक्शन इन ह्यूमन्स केम फ्रॉम अ टाइप ऑफ चिंपैंजी. अब ये जो वायरस है ये सबसे पहले आया था चिंपैंजी से, जो कि सेंट्रल अफ्रीका में जो वहाँ पर जो बुचर चिम्स थे, बुचर मतलब जो खाने के लिए वहाँ पर उन्होंने यूज़ किया था, उससे ये जो वायरस है वो ट्रांसमिट हुआ था ह्यूमन बीइंग्स के अंदर. तो इसका जो हम कह सकते हैं कि जो सोर्स है, जो ओरिजिन है, वो हम कह सकते हैं चिम्प और चिंपैंजी, वहाँ से ये ह्यूमन्स में ट्रांसमिट हुआ है थ्रू मीट. ओके, द फर्स्ट केस ऑफ HIV/AIDS वॉज नोटिस्ड इन इंडिया इन चेन्नई. चेन्नई में इसका फर्स्ट केस मिला था. कब मिला था ये? इन 1986 में फर्स्ट केस जो था इसका मिला था इंडिया में. नाउ व्हाट आर द सिम्टम्स ऑफ दिस डिसीज़. इस डिसीज़ के सिम्टम्स क्या है, तो देखते हैं हम वन बाय वन सिम्टम्स ऑफ HIV/AIDS. सो इट कॉजेज डैमेज टू ब्रेन, देन अनएक्सप्लेन्ड फीवर. एक तो होता है ब्रेन को डैमेज, देन अनएक्सप्लेन्ड फीवर, देन अनएक्सप्लेन्ड लॉस ऑफ एपिटाइट. एपिटाइट का मतलब होता है भूख लगना, है ना, भूख, तो एपिटाइट लॉस हो जाता है. देन लॉस ऑफ वेट, लॉस ऑफ वेट होता है इसमें बहुत ज़्यादा, ओवर अ शॉर्ट टाइम, थोड़े समय में बहुत ज़्यादा वेट लॉस हो जाता है. देन क्रोनिक डायरिया हो सकता है, क्रोनिक डायरिया, कफ, देन नाइट स्वेट्स, दीज आर सम सिम्टम्स. उसके साथ शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ, है ना, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ. एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो सिम्टम है इसका वो है सीवियर वीकनेस, and the body becomes more prone to different types of diseases. Body जो है उसमें weakness आ जाता है, immunity loss होता है, और body जो है easily किसी भी disease को acquire कर सकती है, है ना. So these are the symptoms: damage to brain, fever, appetite, loss of weight, continuous या chronic जो diarrhea है वो, then cough and night sweats and weakness in the body. So ये कुछ इसके symptoms हैं. इन सीवियर केसेस इट
लीड्स टू डेथ. अगर इलाज नहीं होता है, इफ ट्रीटमेंट इज नॉट गिवन, इट कैन कॉज डेथ ऑफ दैट पेशेंट. वो पेशेंट की डेथ भी हो सकती है. नाउ एड्स जो है, इट इज़ ट्रांसमिटेड ओनली बाय कॉन्टैक्ट ऑफ इन्फेक्टेड सेल्स कंटेनिंग ब्लड ऑफ द पेशेंट विद द ब्लड ऑफ अ हेल्दी पर्सन. और वो भी डिफरेंट वेज में होता है. तो एड्स का जो ट्रांसमिशन है वो मेनली होता है कॉन्टैक्ट के थ्रू. और कॉन्टैक्ट भी कैसा, सेल टू सेल जिसको हम कहते हैं, या फिर ब्लड, ब्लड के थ्रू. ओके, अब ये किस वेज में होता है वो हम देखते हैं. फर्स्ट जो है वे ऑफ ट्रांसमिशन जिसको हम कह सकते हैं, इट इज़ अनप्रोटेक्टेड सेक्स, अनप्रोटेक्टेड सेक्सुअल एक्टिविटी. ओके, दिस इज़ द वन रीज़न और वे ऑफ ट्रांसमिशन. देन सेकेंड में भी यूज़ ऑफ कंटामिनेटेड नीडल्स एंड सीरिंजेस. ये मोस्टली होता है हॉस्पिटल्स में, क्लिनिक्स में, अगर वहाँ पर केयरफुली इनको यूज़ नहीं किया गया, अगर कंटामिनेटेड नीडल्स एंड सीरिंज यूज़ की जाती है, तो देर आर चांसेस ऑफ स्प्रेडिंग ऑफ दिस डिसीज. नीडल सीरिंजेस जो हम ड्रग्स और वैक्सीन के लिए यूज़ करते हैं एज इंजेक्शंस देने के लिए. तो दिस इज़ अनदर वे. देन नंबर थ्री, यूज़ ऑफ कंटामिनेटेड रेजर्स फॉर शेविंग. शेविंग के लिए जो रेजर्स यूज़ किए जाते हैं, दैट इज़ ऑल्सो अनदर वे ऑफ ट्रांसमिशन ऑफ एड्स. नंबर फोर, ट्रांसफ्यूज़न ऑफ इन्फेक्टेड ब्लड और ब्लड प्रोडक्ट्स. ट्रांसफ्यूज़न जो होता है ब्लड, वन पर्सन टू अनदर पर्सन जो ब्लड का ट्रांसफ्यूज़न होता है, या फिर ब्लड के जो प्रोडक्ट्स होते हैं उनका जो ट्रांसफ्यूज़न होता है, उसमें भी चांसेस होते हैं इस डिसीज़ के इन्फेक्शन के, फ्रॉम अ हेल्दी पर्सन, सॉरी फ्रॉम अ इन्फेक्टेड पर्सन टू द हेल्दी पर्सन. ओके, तो इसमें हम लिख सकते हैं इन्फेक्टेड ब्लड और ब्लड प्रोडक्ट्स का ट्रांसफ्यूज़न, ट्रांसफ्यूज़न ऑफ ब्लड. दिस इज़ अनदर वे. देन द लास्ट वन, बाय मदर टू बेबी, मदर टू बेबी. सो दिस इज़ कैन बी ट्रांसमिटेड बाय अ मदर टू द बेबी बाय प्रेगनेंसी. ओके, सो दीज आर सम वेज इन विच दिस एड्स गेट ट्रांसमिटेड फ्रॉम इन्फेक्टेड पर्सन टू द हेल्दी पर्सन. नाउ हाउ टू प्रिवेंट एंड हाउ टू कंट्रोल दिस डिसीज. सो प्रिवेंशन एंड कंट्रोल, पीपल पर्टिकुलरली दोज इन द हाई रिस्क ग्रुप, जो हाई रिस्क ग्रुप में जो लोग होते हैं इस डिसीज़ के, दे शुड बी एजुकेटेड अबाउट एड्स ट्रांसमिशन. मीन्स एक अवेयरनेस जो है वो इन लोगों में लाना ज़रूरी है. देन टू मेक अवेयर ऑफ डिसएडवांटेजेस ऑफ अनप्रोटेक्टेड सेक्स. अनप्रोटेक्टेड जो सेक्स होते हैं उसके जो डिसएडवांटेजेस हैं उनको, उनके बारे में हमें लोगों को जो है अवेयर करना होगा. दिस इज़ अनदर वे टू प्रिवेंट दिस डिसीज एंड कंट्रोल द डिसीज. देन पीपल शुड बी अवेयर ऑफ डेंजर ऑफ शेयरिंग नीडल्स एंड सिरिंजेस. जो नीडल्स होती हैं इंजेक्शंस और वैक्सीन्स के लिए हम यूज़ करते हैं, सो देयर इज अ डेंजर ऑफ शेयरिंग दिस नीडल्स. इसमें जो है एड्स के ट्रांसमिशन का जो है खतरा रहता है. सो वी शुड नॉट यूज़ दिस टाइप ऑफ डिसीज नीडल्स. नीडल्स को हमें शेयर नहीं करना चाहिए. Nowadays we can see these disposable syringes are available, means after one use we can throw them. So in this way we can prevent or we can control this disease. Okay, now remember one thing, that December 1st is celebrated every year as the World AIDS Day, as World AIDS Day. First December, it is celebrated as World AIDS Day. Why it is celebrated? To spread information about AIDS among the people. लोगों के अंदर awareness लाने के लिए और लोगों को इसके बारे में बताने के लिए ये day celebrate किया जाता है. This day is celebrated in different ways. Seminars, then rallies, then talk shows, awareness rallies जिसको हम बोलते हैं localities में. then many people participate in these activities, like college students हैं, then school students हैं, और जो भी health से related jobs में हैं, these all people participate and they help to make the people aware of this disease. okay, next disease is number 4, warts. so
in this disease there are some raised bumps on the skin, and these bumps are there because of a virus जिसका नेम है ह्यूमन पैपिलोमा वायरस. ह्यूमन पैपिलोमा वायरस ये उसका नाम है. ओके सो दिस डिसीज इज कॉज्ड बाय ह्यूमन पैपिलोमा वायरस. ओके नाउ दिस ये जो बम्प्स होते हैं, दिस बम्प्स ऑन द स्किन जिसको हम रेज्ड स्किन कहते हैं, बम्प्स कहते हैं, दिस आर फ्लैशी. ये फ्लैशी होते हैं एंड दे आर कॉज्ड बिकॉज ऑफ द एक्सेस अमाउंट ऑफ प्रोटीन. केराटिन आपने सुना होगा ना, है ना. तो केराटिन जो प्रोटीन है जो कि एपिडर्मिस में इस प्रोटीन का जो डिपोजिशन हो जाता है, जिसकी वजह से वहाँ पर फ्लैशी बम्प्स जो है वो हमें देखने को मिलते हैं. सो दिस वर्ड्स कैन बी स्प्रेड फ्रॉम वन लोकेशन ऑन द बॉडी टू अनदर. एक पर्टिकुलर प्लेस पे ये नहीं होता है, तो इट कैन चेंज इट्स सपोज किसी एक पर्टिकुलर प्लेस पे हुआ है बॉडी पे, तो दूसरी जगह पर भी वो हो सकता है ना. सो वर्ड्स कैन बी स्प्रेड फ्रॉम वन लोकेशन ऑन द बॉडी टू अनदर और फ्रॉम वन पर्सन टू अनदर बाय कॉन्टैक्ट विद द वर्ड. इसके इस कॉन्टैक्ट में अगर आते हैं तो दूसरे पर्सन को भी ये हो सकता है, या फिर उसी पेशेंट की बॉडी में अलग जगह पर भी ये हो सकता है, ये बम्प्स जो है वो आ सकते हैं. सो इट स्प्रेड्स बाय स्किन कॉन्टैक्ट. मेनली ये स्किन के कॉन्टैक्ट से स्प्रेड होता है, स्किन का कॉन्टैक्ट. वॉट आर द सिम्टम्स ऑफ दिस डिसीज. इस डिसीज के सिम्टम्स क्या है? सो देर आर फ्लैशी पेनलेस ग्रोथ ऑन द स्किन. स्किन के ऊपर एक फ्लैशी ग्रोथ हो जाती है जैसा कि मैंने आपको पहले बताया बिकॉज ऑफ दिस केराटिन. एंड कॉमन एरियाज जो जहाँ पर ये अफेक्टेड होता है बॉडी का जो कॉमन एरिया, इट इंक्लूड्स हैंड्स. हैंड्स पे ये होते हैं, या फिर फीट पे, या फिर जेनिटल एरिया जिसको हम कहते हैं जेनिटल्स. सो दीज आर द पार्ट्स और रीजन्स ऑफ द बॉडी दैट गेट अफेक्टेड. नाउ व्हाट इज द ट्रीटमेंट फॉर दिस? सो मेडिकेशन एंड रिमूवल थ्रू मेडिकल प्रोसीजर्स. वर्ड्स को हम मेडिकेशन के थ्रू भी रिमूव कर सकते हैं, या फिर उसका जो रिमूवल है वो मेडिकल प्रोसीजर्स यानी कि मेडिकल जो टूल्स होते हैं उससे उनको निकाल दिया जाता है सरफेस, बॉडी सरफेस से. सो ये उसका ट्रीटमेंट है. ओके सो हियर वी हैव सीन फोर टाइप्स ऑफ सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीजेस. इन आवर नेक्स्ट वीडियो वी आर गोइंग टू रीड अबाउट द कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स दैट आर यूज्ड फॉर द कंट्रोलिंग ऑफ चाइल्ड बर्थ. ओके सो वी विल मीट अगेन इन आवर नेक्स्ट वीडियो. टिल देन टेक केयर. बाय.